याद है बचपन में जो मम्मी झटपट पुलाव बना देती थी, बस वैसे ही गर्मा गर्म चावल, आलू प्याज का तड़का और ढेर सारा प्यार। आज वही रेसिपी और वही स्वाद मैं लौटाकर आपके लिए लेकर आई हूँ। सबसे पहले मैंने एक कटोरी बासमती चावल 30 मिनट पहले भिगो दिए थे और उसके बाद एक बड़ा आलू काटा मैंने, जिसको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में कट किया है। प्रेशर कुकर में मैंने तेल को गर्म कर लिया है और उसमें 1 चम्मच जीरा डाल दिया है। जब जीरा चटकने लगा उसके बाद मैंने इसमें कटा हुआ एक प्याज डाल दिया है और साथ ही में मैंने थोड़ी हरी मिर्चें भी डाल दी हैं। जब प्याज का रंग थोड़ा हल्का सुनहरा होने लगा और प्याज अच्छे से भुन गया, इसके बाद मैंने इसमें डाला है 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ऊपर से मैंने इसमें डाला है एक कटा हुआ आलू, जो कि मैंने पहले ही क्यूब्स में काट लिया था। सारा मसाला जो है वो रेडी हो रहा है और आलू को भी मैंने इसमें ठीक से डाल दिया है। आप देखेंगे कितना अच्छा कलर आ रहा है। इसके बाद मैंने इसमें भीगे हुए चावल डाल दिए, 2 कप मैंने इसमें पानी डाल दिया और उसके बाद मैंने इसको बंद कर दिया। ढक्कन बंद करने के बाद मैंने इसमें प्रेशर रखने दिया और 2-3 सीटी में बनकर ये पुलाव तैयार हो गया। तो देखिए तैयार है झटपट वाला बिना मटर का प्याज आलू वाला पुलाव, जो बच्चों को भी खूब पसंद आता है और बड़ों का भी दिल जीत लेता है। सादगी में छुपा स्वाद और प्यार में पकी थाली, ये है असली घर का खाना। अगर रेसिपी पसंद आए तो शेयर करें और बताएं आपके घर में सबसे ज़्यादा कौन इसे पसंद करता है।